हमारी सरकार अगर उसमें हेल्प करती है, अगर उन कंपनीज को परमिट ही ना दिया जाए तो कहाँ से वो नशा बेचने वाली कंपनियां हमारे पास होंगी। अगर वो ही नहीं होंगी तो लोग खरीदेंगे कहाँ से। तो एक यहाँ पे यूथ हमारे साथ कनेक्ट होने जा रहा है, तो उनसे बातचीत करने वाले हैं। समाज के बारे में क्या राय रखती हैं, वो क्या विचार रखती हैं, तो आइए बातचीत शुरू करते हैं। नमस्कार, आपका नाम? माई सेल्फ ज्योति, नर्सिंग ट्यूटर इन जिंदल कॉलेज हिसार। एंड आप जुड़ी हैं डेरा सच्चा सौदा से? मैं बताना चाहूँगी कि मैं बिफोर बर्थ ही डेरा से जुड़ी हूँ, और डेरे से जुड़ने के बाद हमारी ज़िंदगी में जितने चेंजेस आए हैं, पॉजिटिव चेंजेस, इतनी इंस्पिरेशंस कि हम दुनिया से कंपैरिजन अगर करते हैं कि अगर हम डेरे से नहीं जुड़े होते तो हमारी ज़िंदगी क्या होनी थी, कैसे नरक जैसी ज़िंदगी होनी थी। अगर डेरे से जुड़े हैं, बाबा जी से जुड़े हैं, बाबा जी की प्रेरणा पे चलते हुए हमारी फैमिली जैसे चल रही है, हमारे अंदर जो पॉजिटिव चेंजेस आ रखे हैं कहने सुनने से भी परे है, और मतलब हम उनका बयान भी नहीं कर सकते। गुरु जी का बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं कि उन्होंने हमारे को बाय बर्थ, बिफोर बर्थ ही जोड़ के रखा है इस डेरे से, और अपने प्रेरणाओं से हमारे को जोड़ के रखा है। क्या आज समाज को ज़रूरत है बाबा जी की? बाबा जी को जो आज के समाज को जो डेरे की ज़रूरत है, बाबा जी की ज़रूरत है, बिल्कुल 100% ये कहना चाहूँगी कि भी इस देश को देश बनाने के लिए हमारा जो एक ड्रीम प्रोजेक्ट रहता है कि हमारा देश क्या नहीं कर सकता। अगर हमारा देश गुरु जी की ही इन्हीं प्रेरणाओं पर चलता रहा कि ये इंसानियत नाम की जो चीज़ है हर एक बंदे में, छोटे छोटे बच्चे में जो भी इन्हें डाली है, वो अगर वो सीमित रहे, वो अगर डल जाए, हर एक बंदे में आ जाएगी, तो हमारा देश ही इतना काबिल बन जाएगा कि दूसरे देश के लोग हमारे देश में आके नौकरी करेंगे, और हमारे देश व समाज के लिए आप कह रही हैं कि मोटिवेशन की ज़रूरत अगर है, आज बाबा जी वैसी मोटिवेशन देते हैं लोगों को, कहते हैं आप इंसानियत अगर एक बच्चे के अंदर आ जाए, तो आज समाज के लिए बाबा जी ने क्या कुछ खास किया है, कितना की योगदान है उनका? शुरू से स्टार्ट कर लेते हैं। ट्री प्लांटेशन है, फिर आता है ब्लड डोनेशन का। हर एक मतलब अगर देखा जाए कि जो इंसानियत जिनके अंदर नहीं है, वो भाई भाई के लिए दुश्मन का काम करता है कि भाई भाई का दुश्मन बन जाता है। लेकिन यहाँ पर बिना किसी को जानते हुए पहचानते हुए कैसे एक दूसरे के लिए खून देने के लिए तैयार हो जाते हैं कि लो भाई मेरा ले लो, मेरा ले लो, मेरा ले लो। छोटा छोटा बच्चा भी अगर उसका ब्लड नहीं लिया जाता क्योंकि वो एलिजिबल नहीं है, मेडिकली एलिजिबल नहीं है वो बच्चा, कि वो मेरा अपना ब्लड डोनेट नहीं कर पाता, वो रोने लग जाता है कि मुझे ब्लड डोनेट करना है। ये छोटे छोटे बच्चे में अगर इंसानियत अगर आ रही है तो किसकी वजह से आ रही है? सिर्फ और सिर्फ गुरु जी की वजह से। अदरवाइज दुनिया क्या चाहती है कि हम अपने ही बारे में सोचें, किसी और के बारे में ना सोचें। अगर यही चीज़ कंटिन्यू करनी है कि हम दूसरों के बारे में सोचें, दूसरा हमारे बारे में सोचे, तो ये जरूरी है कि इंसानियत के रास्ते पे चलना है। इंसानियत का पाठ कौन पढ़ा रहा है? सिर्फ और सिर्फ गुरु जी। आज समाज में अगर हम बात करें, नशे वगैरह बुराइयां काफ़ी बढ़ चुकी है, तो आपको लगता है कहीं ना कहीं गुरु जी की कमी के कारण ये सब चीज़ें हो रही हैं? पहले मैं बताना चाहूँगी कि मेरे घर में भी मेरे पापा, मतलब मेरे जन्म से पहले मेरे पापा की क्या कंडीशन थी, डेली रात को ड्रिंक करके आना, उल्टियाँ करना, बहुत कुछ होता था भी। हमारा घर बहुत ही मतलब एक नेगेटिव तरीके से हम अगर देखना चाहें कि नशों का पूरा अच्छे वाला देख सकते हैं कि बहुत बड़ा उदाहरण था। और आज हमारे घर में अगर किसी के पैर से टच करते हुए बीड़ी, जली हुई बीड़ी भी किसी के जूते के साथ अगर घर में आ जाती है तो हर कोई पूछता है ये कौन लेके आया है। अगर इतना चेंजेस हम अपने देश में चाहते हैं तो ऑब्वियसली गुरु जी की नीड है हमारे को। क्यों यहाँ पर बिना किसी पैसे के नशा छुड़ाया जाता है, लोगों को अच्छे कामों से जोड़ा जाता है, लोगों को मोटिवेट किया जाता है कि आप अच्छे काम करो, इस देश के भले के लिए आप जुड़े रहो। सरकार से कुछ अपील करना चाहेंगी आप? सरकार से यही अपील है कि जो नशा केंद्र जगह जगह पे खुले हैं उनको या तो एक तरीके से चलाया जाए, या नशा खुद जो प्रोडक्ट कंपनीज बेच रही हैं उनके ऊपर नियंत्रण कर दिया जाए कि अगर नशा ही नहीं होगा तो खरीदेगा कौन। तो ये देश को सोचने की नीड है, और देश को उस कैपेबल बनाने की नीड है कि हमारी सरकार अगर उसमें हेल्प करती है, अगर उन कंपनीज को परमिट ही ना दिया जाए तो कहाँ से वो नशा बेचने वाली कंपनियां हमारे पास होंगी। अगर वो ही नहीं होंगी तो लोग खरीदेंगे कहाँ से। तो ये थे हमारे साथ एक नौजवान जिन्होंने अपने विचार साझा किए और बहुत अच्छी अच्छी बातें इन्होंने बताई है कि देश के अगर हर एक बच्चे के अंदर, हर एक यूथ के अंदर अगर यही भावना, इंसानियत अगर जग जाए, इंसानियत को अगर भरा जाए, तो हमारा देश उन बुलंदियों को छू जाएगा जो आज कहीं ना कहीं जिनको छूना बाकी रह गया है।